हाँ सेटिंग चलाने के बाद का आवाज़ बताई। अंदर की आवाज़ है। हमें तो अंदर की बता रहा खड़ी गाड़ी में। अब सेटिंग है खबर में से आ रही है। और एकदम लोड पड़ता है ना जब ब्रेक साउंड निकालती है। इसमें से तो नहीं आ रहा ऑयल। इसमें से नहीं आ रहा। ये बता देंगे तेजी में इसमें से हवा निकलती है खाली। इसमें आता होगा नीचे वाले में। नहीं उसमें से नहीं ध्यान से जा रहा है इसमें से। हमारा पाइप में अपन ने पाइप निकाला है इसमें से। हाँ। उसमें दिख गया था इसमें गीला दिखा खोल लिया तो कार्बोरेटर और चेक कर लेना। हाँ। ऐसा तो नहीं होगा कि अचानक कहीं खड़ी हो जाए। ऐसा भी हो सकता कुछ नहीं कह सकते हैं उसकी। हाँ? एकदम जाम हो सकती है। तो इंजन बनवा चल ले जब तक चलन जब साउंड तो कर ही रहा है मजा गई। जब तक चल रही जब तक चला ना खड़ी हो जा बांध इंजन में बांध दे। इसके बाद बिग बिग रही है देश बात से तो कोई मतलब नहीं मुझे ऐसा। क्या इसको? हाँ नहीं यार।